हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अमन एडवेंचर्स में आप सभी का स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मुझे आ रही है हिचकी, काफ़ी देर से आ रही है। मेरी नोज़ भी बहने लगी है। मैं कुछ काम कर रही थी तो शूट नहीं कर पाई। अभी मैं रूम में आई हूँ तो मैंने सोचा चलो कंघी कर लेती हूँ वैसे साथ साथ में, और वीडियो भी बना लेती हूँ क्योंकि बहुत बिजी डे है। कल आज छोटी दीपावली है, कल बड़ी दीपावली है, तो उसी में व्यस्तता है। अभी बहुत सारा काम है। अभी तो यहाँ रंगोलियाँ आई हैं, इसको बनाना है। देखो देखो कहाँ तक कैसे क्या हो पाता है, और कंटिन्यू रहिएगा ब्लॉग में आप लोग। कल का ब्लॉग मतलब ये कल जाएगा बड़ी दीपावली को, और बड़ी दीपावली वीडियो अगले दिन आएगा। तो ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिएगा आप लोग, और कमेंट करके बताना कैसा है ये। थोड़ा थोड़ा हेल्प भी कर दो आप लोग। और अभी मेहंदी भी हमको लगानी है, बट रात में लगाऊंगी इसको। देखो लगा पाती हूँ नहीं क्योंकि काम भी बहुत ज्यादा है। आवाज आ रही होगी, बाहर सब बोल रहे हैं। कहाँ गया मेरा क्रेचा? और गाइस जो मेरे चैनल में न्यू होंगे इस चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। बहुत उलझ गया है। काफी दिनों के बाद मुझे हिचकी आई है। मेरे कई ब्लॉग गए हैं बट हिचकी नहीं आई है। रिक्वेस्ट था बट नहीं आ रही थी, तो कैसे बनाती। बाहर से आवाज आ रही थी इसलिए बंद करना पड़ा। तो मेरा हेयर कैम्बो हो चुका गाइज, और आवाज से पता चल रहा होगा ना मैं बहुत परेशान हूँ इस समय। खांसी बहुत ज्यादा आ रही है और दवा खाया है तो चक्कर भी आ रहा है। बहुत मुश्किल से मैंने ये वीडियो शूट कर रही हूँ। आई होप आज का ये ब्लॉग आप लोग को जरूर अच्छा लगेगा।
और ढेर सारा प्यार एंड सपोर्ट देना। ठीक है, कैमरा थोड़ा सही कर लूँ। ये कितना बज रहा है? 3:45 मिनट हो रहा है। शाम का टाइम हो गया है। अभी मुझे चाय भी बनाना है। चलो थोड़ा सा पानी गर्म करूँ, इसके बाद पीती हूँ मैं। चलो गाइस, मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, दीपावली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। खुश रहिए, मस्त रहिए, एक वीडियो लाइक कीजिए, ये सारा प्यार एंड सपोर्ट दीजिए। ठीक है, बाय बाय। बाय बाय।